ये हमने एक पापड़ लिया है, इसमें हमने कहीं ऑयल या कोई पानी नहीं लगाया, ये एज इट इज़ है। माइक्रो का मैंने डोर खोला, इसके अंदर रखा, कोई भी इस साइड को भिड़ा के हल्का सा रखिएगा, जैसे रखा है। माइक्रो की पावर को मीडियम लो पे कर देंगे हम, यानी कि करीब मीडियम लो पे। देन इस पर टाइम देंगे 1 मिनट, और इस 1 मिनट में पापड़ रेडी रहेगा, देखिएगा। ये देखिए, हमारा 1 घंटा टाइम पूरा हो गया, और ये हमारा जो पापड़ है परफेक्टली रेडी है। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, चलिए, थैंक यू।